नमस्ते दोस्तों, मैं अनिल शिंदे और चीज में आप सबका स्वागत करता हूं। आज की हमारी गाड़ी है ब्रांड न्यू होंडाई क्रेटा। इस गाड़ी में हम जेन्युइन इटालियन लेदर की अपहोल्स्ट्री और जेन्युइन इटालियन लेदर का स्टीयरिंग व्हील बनाने जा रहे हैं। इसके लिए हम यूज करने वाले हैं हमारे एंजेलिका सीरीज का लेदर। कलर का नाम है ग्रे AL07 ग्रे और ब्लैक AL10। लेकिन इस बार हम ग्रे कलर का परफोरेटेड मटेरियल यूज कर रहे हैं। प्लीज जूम। स्टीयरिंग व्हील होने वाला है ब्लैक कलर में, AL10 कलर में, और स्टीयरिंग व्हील के लिए हम स्टिचिंग का कलर यूज करने वाले हैं ब्लैक। आइए गाड़ी देखते हैं। आप यहाँ पर गाड़ी देख सकते हो, क्रेटा में ये नया कलर आया है। गाड़ी का काम हम चालू कर चुके हैं। आप आगे प्रोसेस का वीडियो जरूर देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। थैंक यू वेरी मच।